हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू डॉक्टर एशपी चैनल। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। व्यूअर्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे नोविडेट से टेबलेट के हवाले से। व्यूअर्स नोविडेट टेबलेट हम किस लिए यूज़ करते हैं व्यूअर्स कंप्लीट बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और फ्रेंड्स से भी शेयर किया करें। व्यूअर्स चलिए स्टार्ट करते हैं। नोविडेट टैबलेट है व्यूअर्स। एक पैक के अंदर 10 टैबलेट होते हैं व्यूअर्स और 500 mg जो है वो इनका ग्राम है। और इसका जो फार्मूला है वो सिप्रोफ्लॉक्सासिन जो है वो इनका फार्मूला है। ठीक है व्यूअर्स। और ये प्रोडक्ट है सामी कंपनी का ये प्रोडक्ट है। इसका जो रोल है वो बहुत ही अच्छा है व्यूअर्स। ज़हम के हवाले से किसी भी अगर आपके पेट में ज़हम है व्यूअर्स उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे अगर सीज़र हुआ हो ऑपरेशन के बाद भी इसका इस्तेमाल बहुत ही आला है। दूसरी बात ये कि अगर पेट में दर्द है, मरोड़ है, सूजन है तो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिन लोगों का गला ख़राब है तो उनके लिए भी, चेस्ट ख़राब है तो उनके लिए भी इस्तेमाल इसका बेस्ट है। इसका जो रोल है बहुत ही अच्छा है। और कान में ज़हम है तो ये एंटीबायोटिक है व्यूअर्स, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। और इजीली ये किसी भी स्टोर से आपको मिल जाएगा। और खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है, चेस्ट इन्फेक्शन है, खांसी हो रही है तो उसके लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये दिन में आप 2 इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी जो इंजेक्शन है वो भी आप लगवा सकते हैं, ये वो भी अच्छा है व्यूअर्स। और चलिए आपको बताते हैं इसकी प्राइस के हवाले से। तो इसकी प्राइस है व्यूअर्स 350 रुपये जो है वो इनकी प्राइस है, 350। और ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन उम्मीद करती हूँ वर्स पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस करें। अपना बहुत ख्याल रखिए। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह।